हेलो भाई, स्वागत है आप सभी का फिर से आज की एक और नई वीडियो में। तो भाई आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं अल्टो K10 एसी जो वेंट होता है। तो भाई इसमें नॉर्मल एसी आता है। तो भाई इसके जो पंखा होता है जो एसी को ठंडी हवा देता है, भाई उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो भाई इसमें थोड़ी एक प्रॉब्लम आ चुकी है, तो उसके बारे में आपको सभी जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में। भाई ये प्रॉब्लम किस वजह से आई है तो इसके बारे में आपको सभी जानकारी देने वाले हैं। तो भाई वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहना, और जो भाई चैनल पे नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो चलो भाई बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई फ़िलहाल 1 नंबर पे जो पंखा होता है चल रहा है, और 1 नंबर और बढ़ाता हूँ। और तो भाई ये आवाज़ देख सकते हो आप, कितना ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो पहले बिल्कुल नॉर्मल चलता था, इतनी आवाज़ कुछ भी नहीं करता था। तो इसमें हुआ क्या है मैं आपको बता दूं। तो आप जैसे कि ये स्विच देख रहे हो, अगर आप इसको इधर करते हो तो ये जो बाहर की एयर होती है उसको अंदर लेता है। ये देखो यहाँ पे एरो का निशान भी दे रखा है। तो जो इसमें होता है फिल्टर वो ऐसे खुल जाता है, और आप इधर करते हो इसको तो जो अंदर की हवा होती है उसको अंदर ही लेके इसको अंदर छोड़ता है। तो कारण क्या हुआ है इसमें, तो भाई जैसे कि हम अपनी गाड़ी खड़ी कर देते हैं कहीं भी पार्किंग वगैरह में, और हम इस चीज़ को इधर करके छोड़ देते हैं। तो भाई ये सबसे बड़ा वो इशू है भाई इस चीज़ का। तो इसको जब भी आप इधर कहीं भी इसमें पार्किंग में खड़ी करते हो या घर में भी, तो इसको आप इधर करके जब खड़ा करना चाहिए। नहीं तो जैसे कि ये इधर करके आप छोड़ देते हो तो इसमें जो उसका फिल्टर होता है ऐसे खुल जाता है, और जो बाहर का डस्ट होती है वो अंदर आती है। और डस्ट कहाँ से आती है मैं वो आपको भी दिखा दूं। तो भाई जो पत्ते वगैरह होते हैं वो यहाँ से गिर जाते हैं, तो वो इसमें अंदर घुस जाते हैं। देखो आप, अगर आपको दिख रहा हो तो अंदर जाली में, तो इसमें आपको प्रॉपर तरीके से नहीं दिख रहा। तो इन जालियों से भाई डस्ट अंदर जाती है। अगर पेड़ वगैरह के नीचे खड़े कर देते हो तो इसमें पत्ते वत्ते अंदर चले जाते हैं। इसीलिए आपको इस स्विच को इस साइड में रखना चाहिए हमेशा, तब भी आपको कहीं गाड़ी पार्क करनी है। नहीं तो भाई इसमें डस्ट अंदर आ जाती है। जैसे कि ये खुलता है तो डस्ट अंदर आती है। वो एक चीज़ आपको और दिखा दूँ मैं। इस चीज़ से बचने के लिए आप इसमें एक फ़िल्टर भी लगा सकते हो, वो आपको मैं दिखा दूं। और आपको ये खोलना है भाई अपना ग्लव बॉक्स, कुछ इस तरीके से ये खुल जाएगा एक बार। ये देखो भाई जो बाहर की एयर होती है, और आपको एक बार दिखा दूं। ये देखो अगर आप इसको इधर कर दो वो खुल जाता है, और इधर करते हो तो ये बंद हो जाता है। ये देखो भाई बाहर की हवा लेने के लिए, और इधर करते हैं तो ये बिल्कुल बंद हो जाता है। ये अंदर की हवा अंदर छोड़ता है। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए भाई एक यहाँ पे जो ये चीज़ है, तो इसको खोल के यहाँ पे एक फ़िल्टर इसके अंदर डाल देना है। तो भाई आफ्टर मार्केट से वो लगाना है आपको। अपने घर पे भी लगा सकते हो, जैसे कि यहाँ से खोल के खुल जाता है पूरा। एक बार और दिखा दूँ मैं आपको भाई आवाज़ इस पंखे की, देखो कितना शोर कर रहा है। ये देखो इसे बंद कर दूं। ये जो पंखा है भाई आवाज कर रहा है बहुत ज्यादा। इस पंखे में ही प्रॉब्लम है। देखो तो भाई हमें भी इस चीज़ को लगवाना पड़ेगा भाई ये फ़िल्टर। तो जब भी लगवाते हैं तो वीडियो बना के ज़रूर डालूंगा। तो भाई बस यही था आज की वीडियो में। आप जब भी ये फ़िल्टर भी लग जाए तो उसके बाद भी आपको इधर नहीं करना है, इससे इधर बंद करके तो तभी बंद करना है। तो भाई वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना, जिससे कि आपको हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।